हे गाइस, व्हाट इज अप। सो वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो गाइस, जैसे कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा, आज मैं ड्रॉ करने वाला हूँ इस वाला स्केच पेन से, जो कि ओनली 30 रुपीज़ में मुझे मिला था। कि मैं 2-3 दिन पहले मेरा कुछ ड्राइंग मटेरियल ख़त्म हो गया था, उसको मैं लेने गया था, तभी मुझे दुकान में ये मिला। तो मैंने सोचा चलो यार ये बाई कर लेता हूँ और इससे भी कुछ बना लूँगा। तो यार आज तो स्केच पेन से मैं 2 बर्ड्स को ड्रॉ किया हूँ। ठीक है, वीडियो लास्ट तक देखना, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। ठीक है, और यार आप लोगों ने यार मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो यार सब्सक्राइब करो यार, क्या कर रहे हो। ऐसे ही मतलब मेरे चैनल पर कंटेंट और वीडियो मिलता रहता है। और अगर भाई पहले से सब्सक्राइब करके रखे हो तो यार लाइक ठोक दो एक। ठीक है, और कमेंट करके ज़रूर बताना वीडियो आप लोगों को कैसा लगा। और यार डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, वहाँ पर सॉन्ग वगैरह का डिटेल्स और मेरा सब डिटेल्स दिया हुआ रहता है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो, देखिए आज का। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय।